कैसे बैठ गए भैया? चल कहाँ गए रे? कहाँ गए भैया? जी अब कहाँ गवा? यहाँ हम गाड़ी में बैठा हूँ। अरे भैया वहाँ पे गाड़ी अब बैठ छीन टपाक डमडम वहाँ से ना भैया बैठा रहे कौन में ना अब पहुँचाए दी था डॉक्टर वहाँ यहाँ। हाँ खांसे ना फालतू ना खांसे मैं कहाँ चला जाए तुम्हारा बांधे ताका ठीक है। हाँ खांसे वासे ना नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। जल्दी जरूर पहुँचाई कोई ना ताका। अरे तो बस बर्दाश्त रहो। का हो ठेकेदार कहाँ का बांधे होने लिया जा? अरे भैया का बताई यार खांसी करे आवा तो थोड़ी दवाई ले जाई करावा है यार। इतना बुरा बांधे है? अरे यार ये जाना तो जोन में रहा तब तुझे कहा बताई हम इतना बुरा खांसी आवत है। हाँ करी यार भैया अब खांसी करे बहुत ज्यादा आवत है कुछ समझ में नहीं आवत है का करी हमारा बांधने यहाँ लेके जाई। अरे यार बहुत कचाहीन है यार भैया। ये भैया बाहर आओ बैठ ये बाहर आओ। जो पे बैठा बांधे रहे हो। अरे यह कैसे बैठ गए भैया? चल कहाँ गए रे? कहाँ गए भैया? कहाँ गई रे? मिस्त्री दौड़िया हो। कहाँ हुआ का इससे पहुँच गए भैया? यार जल्दी उठाओ। जी अब कहाँ गवा? अरे हम तो कचाई गए से कैसे गई भैया? गेहूं तो नहीं देखा था यार। यहाँ हम गाड़ी में बैठा हूँ। अरे भैया वहाँ पे गाड़ी अब बैठा है काव कहीं से हम गए कचाए। चल भैया अरे ये क्या कर रही रे? अरे बाप रे उधर रे दिमाग खराब किए। अब कहाँ गवा यार? उतरा तो ये कहाँ गवा? समझ में नहीं आवत है। हम तो कचाई गए से अंगूछा बांधे रहे वो नहीं साला अब हम कहाँ जाई है रे? यह लटकान मिस्त्री सारा है नारियल लटकान दौड़िया ने अब डूब जा बजाय कर दौड़िया आई था ससुर नहीं का आई था मुँह निचला तो क्या करत हो? हाँ यहाँ गलत मिस्त्री सारा यहाँ पनिया मार गया। ये कहाँ हुआ चला गई रे? बहुत भाग ससुर नहीं कहे भाई यार मिस्त्री याद लटकान का गर्व दौड़ते है वो। अरे हुआ कैसे भाग गए रे? दिमाग खराब किए ही अब वही परवा कैसे हम आई यार? बहुत खचवा के रख दियो ससुर नहीं क्या आज कनपटिया जरिया मारता खांसी हो लबरिया हुआ दिमाग खराब करा तो यहाँ से हुआ। अब हम पनियम ना जाए पाई यार तू ही जाओ लेके आओ जाओ। चप्पल पहने हम जूता पहने कहाँ जाए पाई भाग हम कचाए के हम ना जा पाऊंगा। दवाई का करवावे ले जा रहे हैं जो के बवाल है। भैया यहाँ बैठ अरे यहाँ भैया कौन मिल लेके हमें छोड़वा दे भैया